ये जो बुखल करते हैं ना कि कोई हुनर सीखने आ जाए तो उसको 3-3, 4-4 माह तक काज करने पे लगाए रखते हैं। वो उस्ताद उसे फन देता ही नहीं, छुपा के रखता है। 8-8 साल 7-7 साल खज्जल करता है उसको। हालांकि जो बच्चा स्कूल नहीं जा सका और वर्कशॉप में काम सीखने आया है, दर्जी के पास काम सीखने आया है और 3 माह लगा दिए उसको सिर्फ काज सिखाने पे और उसको पाना दे करके सिर्फ पहिया खोलने पर 3 माह जाया कर दिए, आप उसको 6 माह में कारीगर बना के भेज दें, वो रोजी कमाने लगेगा। अर्श का रब आप पे बड़ी रहमत नाज़िल फरमाए। ये क्या हुआ कि आप उसको 6-6 साल तक अपने पास बैठाए रखते हैं और 6-6 साल तक उसको काम नहीं सिखाते। ये गरीब घर का बच्चा सीखने आया है, माँ रोजाना रोटी दे के भेजती है कि मेरा लाल जल्दी काम सीख जाए, बहनें